यह दोस्तों मेरे पास में योबोन की तरफ से आने वाला सहनसा SP65 वायरलेस ब्लूटूथ स्पीकर राजस्थान रॉयल का फेवरेट स्पीकर है। 20 वोल्ट का है, मेड इन इंडिया है। 3 से 4 आवर्स में पूरा चार्ज हो जाएगा। उसके बाद में 10 आवर्स का बैकअप मिल जाता है इसके अंदर। Ubon SP65 ready to connect. Ubon SP65G ready to इसमें connect. जो है RGB लाइट लगी हुई है, हाई फाई बेस में आता है, इजी टू कैरी है। बाइक